This call is now being recorded. Good morning, everyone. In the last two classes, we were discussing about the idea of increasing and decreasing functions. And today also, I'll be talking about the same, but we'll be covering mostly the trigonometric functions and the idea of their increasing and decreasing. So let's begin. Find the interval in which this function is increasing and decreasing. So this is a polynomial function given to me. F of x is x plus 1 whole cube into x minus 3 whole cube. So idea is clear. We initially need its derivative. It's a simple product rule. Do not open the cubes. Just apply the product rule. First as it is into derivative of second nx n minus 1 plus second as it is into derivative of first. We can check it out 3 times x plus 1 whole square into x minus 3 whole square is common. So what we left? First term, one factor x plus 1 is left out, and from here one of the factor x minus 3 is left out. Role of derivative was over in the very first step only. It's now only about our algebraic calculations. So this is x plus 1 whole square into x minus 3 whole square, and this is 2x minus 2. Sorry, 2x, yes, minus 2, 2 common, and 2 common say is 6 ho gaya, and it is x plus 1 whole square, x minus 3 whole square into x minus 1. So first step is to get the derivative in the simplest form like this. Now, for increasing or decreasing, general rule says there is some mistake jo main karne wala hu. Bahut dhyan se us cheez ko samjhega, I will explain that. But general rule says put this is equal to 0. So I am going to equate this to 0. Baad mein main ye sab kaatunga bhi. Aur isse 0 karte hi x aa jayega minus 1, 3 and 1. So usual method ke accordingly, minus infinity, plus infinity, and here it is minus 1, then 1 and then 3. And as the rule otherwise jo humne waise seekha hai, extreme right side se start placing plus and then minus alternatively, and wherever negative is coming, these interval it is decreasing, wherever positive is coming it is increasing. But there is a mistake. Wo kahan hai? ये स्क्वायर हुआ है इन नंबर्स का. तो जब मैं माइनस वन पे, जब मैंने इसको इक्वेट टू जीरो करा, एक्स आ गया था माइनस वन, जब मैं इसके लेफ्ट साइड से आ रहा हूं या राइट साइड से, वैल्यू का स्क्वायर हो रहा है. सो देयर विल बी नो चेंज इन द साइन ऑफ द वैल्यू व्हेन आई एम क्रॉसिंग दिस एक्स इज इक्वल टू माइनस वन. Same way when I am crossing x is equal to 3. What does that mean? Ab main formal definition pe jata hu. For increasing, kya thi definition? Actual definition. Derivative has to be positive. Means 6 into x plus 1 whole square into x minus 3 whole square into x minus 1 has to be positive. Now 8th class ka ek simple concept, square of a number is always positive.
ये कंप्लीट ऑलरेडी पॉजिटिव हो गया। अगर ये पॉजिटिव है तो इसका तो इनइक्वालिटी में कोई रोल ही नहीं रहा, एंड दिस गिव्स मी एक्स बिलोंग्स टू वन टू इन्फिनिटी एज यू रिक्वायर्ड करेक्ट आंसर वेयर इन माई फंक्शन इज इंक्रीजिंग। बट अगेन इसमें छोटी सी चीज और सोचने वाली है। एट एक्स इज इक्वल टू थ्री सोचिए क्या होगा। मैंने इस वन को हाईलाइट करा और वन के आगे बढ़ा, बट उसमें एक न्यूमेरिकल वैल्यू थ्री आ रही है। थ्री के ऊपर जब आप यहां वैल्यू थ्री को पुट करेंगे एक्स की जगह, क्या हो जाएगा? चेक इट आउट। एक्स जीरो का यस, जब आपने थ्री पुट किया, आई एम गेटिंग दिस वैल्यू एज जीरो, और मैंने क्या लिख दिया, जीरो इज ग्रेटर देन जीरो, विच इज ऑफ कोर्स रॉन्ग। इसका मतलब एक्स कैन नॉट बी थ्री ऑल्सो। तो फाइनल कंक्लूजन क्या हो जाएगा कि एफ कब इंक्रीज हो रहा है, व्हेन एक्स बिलोंग्स टू वन से इंफिनिटी एक्सेप्ट द न्यूमेरिकल पॉइंट थ्री, तो माइनस थ्री हो जाएगा। इसको लिखने का दूसरा तरीका क्या है, वन से थ्री यूनियन थ्री से इंफिनिटी। व्हेन आई एम यूजिंग द ओपन ब्रैकेट, बाय डिफॉल्ट मैंने पॉइंट थ्री को इग्नोर कर दिया है। सो वन थिंग ये नहीं करना है, और लॉजिकली जैसे मैंने इंक्रीजिंग का बता दिया है, आई एम श्योर अब आप इजीली समझ जाएंगे। फॉर डिक्रीजिंग एफ डैश एक्स इज लेस देन जीरो, अगेन जब ये टर्म लेस देन जीरो आएगी, स्क्वायर का तो कोई रोल ही नहीं होगा और एक्स आ जाएगा लेस देन वन। लेस देन वन में माइनस वन इन्वॉल्व होगा, बट एक्स कैन नॉट बी माइनस वन, क्योंकि अगर अब मैं एक्स को माइनस वन पुट करूंगा फिर से मुझे क्या मिल रहा है, जीरो ग्रेटर देन जीरो, विच इज नॉट ट्रू। तो देयर फोर रिक्वायर्ड आंसर क्या हो जाएगा, सोचिए जरा ध्यान से, माइनस इंफिनिटी टू माइनस वन यूनियन माइनस वन टू वन। सो दिस इज अ मोर ऑफ अ ट्रिक यू नीड टू अंडरस्टैंड हेयर। प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट, थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन गया है। एनी डाउट टू एनी वन, प्लीज डू क्लैरिफाई दैट ऑल्सो। प्लीज मार्क योर अटेंडेंस इन द चैट बॉक्स। यस, डू इट फास्ट। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे से लॉगरिथमिक फंक्शन इज इन्वॉल्व। शो दैट दिस फंक्शन व्हेन एवर एक्स इज ग्रेटर देन वन इज इंक्रीजिंग फंक्शन। अगर ये कंडीशन मुझे गिवन नहीं भी होती, सोच के देखिए मेरा फंक्शन क्या था, लॉग ऑफ वन प्लस एक्स माइनस टू एक्स अपॉन टू प्लस एक्स। जब मैंने नोट करा लॉग ऑफ वन प्लस एक्स इज इन्वॉल्व, और हमें पता है लॉग के अंदर हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ही आ सकती है, ये तभी डिफाइंड होता है, इसका मतलब एक्स मस्ट बी ग्रेटर देन माइनस वन। तो ये तो बाय डिफॉल्ट कंडीशन थी यहां पर। एनीवे दिस इज गिवन टू मी इन द क्वेश्चन, इट्स गुड।
नहीं तो आपको सोचना भी पड़ सकता था। अब आप चेक करिए मैक्सिम सॉरी आपको इंक्रीजिंग की बात करी गई है तो डेरिवेटिव तो निकालना ही रहेगा। लेट्स फाइंड आउट इस डेरिवेटिव क्विकली। लॉग का वन अपॉन और रिमेनिंग इसका क्वोशेंट रूल। फर्स्ट एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड माइनस सेकेंड एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट। सो आई डोंट थिंक आई नीड टू एक्सप्लेन हाउ टू अप्लाई दी क्वोशेंट रूल। लॉट मैनी क्वेश्चंस ऑलरेडी सॉल्व जहां हम डायरेक्ट क्वोशेंट रूल लगाते हैं। सो डी वाई बाई डी एक्स इज वन ओवर वन प्लस एक्स माइनस चेक इट आउट व्हेन आई ओपन दी ब्रैकेट फोर प्लस टू एक्स माइनस टू एक्स। तो टू एक्स से टू एक्स कैंसल एंड वी लेफ्ट विद दिस ओनली। टेक द एलसीएम नोट दिस स्टेप केयरफुली। ये स्क्वायर ओपन मत कर देना एज यूजुअल एलसीएम। सिंप्लीफाई ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी। ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दिया यहां पर। नेक्स्ट टर्म में आ गया माइनस फोर माइनस फोर एक्स। वी कैन इजीली नोट फोर से फोर कैंसल फोर एक्स कैंसल एंड वी ओनली लेफ्ट वेयर लव यू ज्वाइनिंग राइट नाउ आफ्टर 15 मिनट्स ऑफ क्लास हैज स्टार्टेड। सो दिस वुड गिव मी द डेरिवेटिव लाइक दिस। तो ये तो सिंपलर फॉर्म में पहले मैंने अपने डेरिवेटिव को लिख दिया। और एक स्टेप और आगे कर देते हैं। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में स्क्वायर वाली टर्म इन्वॉल्व हुई थी तो लेट मी कंबाइन दैट स्क्वायर ऑल टुगेदर। सो प्रणव झा इज ट्राइंग टू एंटर नाउ आई एम डिनाइंग द एंट्री। ये कोई आप पार्क में या होटल में रेस्टोरेंट में नहीं आ रहा है। जब जिसका मन करेगा वो एंटर कर लेगा। दिस इज माय क्लास। नहीं करना है जिसको नहीं पढ़ना मत आओ क्लास में। आई डोंट माइंड दैट बट बी वेरी सिंसियर एंड फोकस एंड रिस्पेक्ट द टाइम दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ओके सो दिस वे वी हैव गॉट द डेरिवेटिव लाइक दिस। अब लॉजिक की बात हम स्टार्ट करेंगे और वो क्या है। लेट मी से दिस इज माय इक्वेशन वन। नाउ क्लियरली स्क्वायर ऑफ अ नंबर इज ऑलवेज पॉजिटिव। स्क्वायर ऑफ अ नंबर इज ऑलवेज पॉजिटिव। ऑल्सो एक्स ग्रेटर देन माइनस वन आपको गिवन था। This is given. So what will happen? X plus 1 will be greater than 0. Or positive number ka reciprocal is always positive. 7 ka reciprocal 1 by 7 still positive. 3 is a positive number. Reciprocal 1 by 3. So that if I say this is second and this is third. Using second and third in equation one, logically sochiye what will happen to the sine of dy by dx. ये मैंने डिसाइड कर लिया था कि ये पॉजिटिव है इनटू ये हमने चेक कर लिया बाय इक्वेशन थ्री कि दिस इज ऑल्सो पॉजिटिव।
So positive into positive, finally positive. That is dy by dx क्या आ गया? Greater than zero. And check this out. Also एक चीज जो यहां पर आपको अगर ध्यान से नोट करें इन इक्वेशन टू, x है ग्रेटर देन -1, मींस x कैन बी जीरो ऑल्सो. जीरो के ऊपर मेरा फंक्शन वेल डिफाइंड है. तो व्हेन x इज जीरो तब भी तो ये वैल्यू जीरो के इक्वल आ सकती है. तो यहां ये इस पर ये स्टेप नोट करिए जो मैं बता रहा हूं, कि यहां पर ये चीज आपके पास ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो आ जाएगी. बिकॉज एट एक्स इज इक्वल टू जीरो दिस एक्सप्रेशन वुड बी जीरो. तो इसकी क्वालिटी से यहां क्या आ जाएगा? ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो. दैट इज इससे क्या इंप्लाई हो गया कि वाई इज एन इंक्रीजिंग फंक्शन. रिमेंबर द डेफिनेशन, इंक्रीजिंग में मैंने बताया था कि आपके पास क्लोज इंटरवल आ जाता है, राइट? और अगर डिक्रीजिंग है ओपन इंटरवल, सॉरी उसमें भी क्लोज इंटरवल आएगा. और स्ट्रिक्टली वर्ड अगर लिखा हो देन यूज दी ओपन इंटरवल. वैसे बोर्ड में 99% आई एम 100% श्योर, अगर आप ये इक्वालिटी का कंसेप्ट मिस भी कर जाते और यहां ये इक्वालिटी नहीं लगाते, यू विल इवन स्टिल गेट द फुल मार्क्स. जनरली ये 3 मार्कर सिचुएशन रही है, बट प्रॉपर कंसेप्ट सेज दिस ओनली, इट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल. प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट, इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन. और जो कल की क्लास में मैंने दिए थे आपको होमवर्क में क्वेश्चंस, उसमें एक लॉग से रिलेटेड था क्वेश्चन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का. नाउ यू कैन ट्राई आउट सॉल्विंग दैट क्वेश्चन. बाकी तो सिंपल पॉलिनोमियल बेस्ड थे. अब हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की बात करेंगे फॉर इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग. Show that, prove that this function is increasing when theta is in the first quadrant. So quick start, y is given, remember for increasing mujhe justify kya karna hai, increasing hai, derivative is positive, or increasing hai strictly nahi likha, close interval hai, तो इसलिए ग्रेटर देन और इक्वल टू टाइप में जस्टिफाई कर दूंगा. लेट स्टार्ट फाइंडिंग आउट इट्स डेरिवेटिव. फर्स्ट टर्म में इट्स अ क्वोशेंट रूल. नीचे वाले का स्क्वायर हो गया. फिर फर्स्ट एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड, फोर साइन थीटा का डेरिवेटिव फोर कॉस थीटा माइनस सेकेंड एज इट इज इंटू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, टू प्लस कॉस थीटा का डेरिवेटिव कॉन्स्टेंट का तो जीरो और कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा. एंड डू नॉट फॉरगेट देर इज अ माइनस थीटा ऑल्सो. तो थीटा का सॉरी ये वाई है, थीटा का फंक्शन ना, तो डी वाई बाई डी थीटा लिखेंगे, एक्स नहीं आएगा ऑफकोर्स. अब थीटा का फंक्शन कर दिया तो थीटा का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू थीटा 1 हो जाएगा. सिंपल क्वेश्चन रूल लगाया है, कोई नई चीज नहीं करी है. देख लीजिए कोई डाउट है तो प्लीज टू क्लैरिफाई. Let me simplify this usual method.
ओपन द ब्रैकेट, 8 cos थीटा प्लस 4 cos² थीटा, और ये माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस 4 sin² थीटा माइनस 1 एज इट इज। न्यूमरेटर में क्लियरली सेकेंड एंड थर्ड टर्म मिलकर सिर्फ 4 दे देगा, साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर 1 हो गया। टेक द एलसीएम नाउ। सिंपल वे है, डायरेक्ट एलसीएम लिया, ओपन दी ब्रैकेट एंड सिंप्लीफाई, 8 cos थीटा प्लस 4, बाहर माइनस है तो जब मैं इसका स्क्वायर ओपन करूंगा साइन ऑफ ईच एंड एवरी टर्म विल गेट चेंज्ड, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab। एंड दिस फर्दर सिंप्लीफाइज टू, 4 से तो 4 कैंसल हो रहा है, तो 4 cos थीटा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा ओवर 2 प्लस cos थीटा का होल स्क्वायर, सो दैट डी वाई बाय डी थीटा कितना आ गया। न्यूमिरेटर में से चेक करिए, कॉस थीटा भी तो कॉमन आ रहा है, सो टेक कॉस थीटा कॉमन, 4 माइनस कॉस थीटा एंड देन डिवाइडेड बाय 2 प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। लेट मी कॉल दिस एज इक्वेशन 1। तो चेक इट आउट, अभी तक मैंने इंक्रीजिंग वगैरह का तो कोई भी कंसेप्ट यूज नहीं किया है, ओनली डिफरेंशिएट करा और हमने निकाला है इसका डेरिवेटिव। चेक दिस आउट, अब जिस तरह से वी डिड टॉक अबाउट इन द लास्ट क्वेश्चन, टर्म बाय टर्म अब हम बात करने वाले हैं। कॉस थीटा की, 4 माइनस कॉस थीटा की और 2 प्लस कॉस थीटा होल स्क्वायर की। कैसे देखिए, स्टार्ट करेंगे। नाउ थीटा बिलोंग कर रहा है 0 से π/2 में, फर्स्ट क्वाड्रेंट। फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस थीटा पॉजिटिव हो जाएगा, बट याद रखिए क्लोज्ड ब्रैकेट है, व्हाट इज cos π/2, एंड पॉइंट को इंक्लूड करें, cos π/2 cos 90 इज 0, तो यहां इक्वालिटी भी आ जाएगी, से दिस इज सेकेंड इक्वेशन। नेक्स्ट, अब मुझे 4 माइनस कॉस थीटा की बात करनी है। थीटा बिलोंग कर रहा है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में मुझे पता है कॉस की वैल्यू हमेशा 0 से 1 के बीच में लाई करती है, बट मुझे क्या चाहिए, 4 माइनस कॉस थीटा। तो -cos θ लाने का मतलब क्या है, थ्रू आउट -1 से मल्टीप्लाई कर दो, बट याद रखिए माइनस से मल्टीप्लाई करते ही साइन ऑफ इनइक्वालिटी विल गेट रिवर्स्ड। वेरी इंपॉर्टेंट आइडिया हेयर, 11th में देखा हुआ है। फिर मुझे इसमें क्या चाहिए, ये 4 ऐड करना है, तो 4 ऐड कर दीजिए, 4 ऐड कर दिया, दैट इज रिवर्स में लिख दो, 3 is less than equal to 4 minus cos theta is less than or equal to 4,
What does that mean? 4 माइनस कॉस थीटा जी 3 से 4 के बीच में लाई कर रहा है, एंड 3 से 4 के बीच में कोई भी वैल्यू अगर होगी दैट विल बी ऑलवेज पॉजिटिव. इजंट दैट ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो? मेन ये हमने कॉन्क्लूजन यहां निकाल लिया. कोई भी डाउट है तो प्लीज आस्क, ये कैसे पहुंचे हैं इस इक्वेशन पर? आई एम वेटिंग फॉर यू टू अंडरस्टैंड दिस. थोड़ा सा लॉजिकल है, दो इजी. एक्सक्यूज मी सर, यस हमें ये करने की नीड ही क्या थी जब हमें पता है कॉस थीटा मैक्सिमम 0 या 1 हो सकता है, तो 4 माइनस कॉस थीटा पॉजिटिव ही होगा। हाँ, तो वही चीज मैंने एक्सप्लेन ही करी है. आप डायरेक्ट लिख दो आपको ये स्टेप माइनस करना है, आप मत करिए. ये तो कॉमन सेंस का ऑब्वियसली रहा है, बट समटाइम इट हैपेंस कि कॉमन सेंस है या लॉजिक जो आप सोच रहे हैं, एग्जामिनर को आप एक्सप्लेन कैसे करेंगे? कॉस थीटा 0 से 1 के बीच में है, बट यहाँ कॉस थीटा आपने बताया, व्हाट अबाउट माइनस कॉस थीटा? वो तो 0 से 1 के बीच में नहीं रहेगा ना. तो इसीलिए एक दो स्टेप लिखने से प्रॉपर क्लैरिटी आ जाती है कि ये एक्सप्रेशन हमेशा पॉजिटिव हो गया. लास्टली स्क्वायर ऑफ अ नंबर है नीचे, ये तो क्लियरली स्क्वायर ऑफ अ नंबर इज ऑलवेज पॉजिटिव. ये इक्वेशन 4 हो गई. अब ये डिनोमिनेटर में है तो ये 0 के इक्वल नहीं आएगा, तो ये ग्रेटर देन 0 ही लगाएंगे. तो अब क्या फाइनली कहेंगे? यूजिंग इक्वेशन 2, 3 एंड 4 इन इक्वेशन 1, साइन ऑफ डी वाई बाय डी थीटा, सोचे लॉजिकली क्या हो रहा है. कॉस थीटा पॉजिटिव, नेक्स्ट टर्म पॉजिटिव, डिवाइड बाय पॉजिटिव टर्म, तो दैट इज फाइनली दिस इज पॉजिटिव. बट पॉजिटिव में दिस इज 0 ऑल्सो, पॉजिटिव में दिस इज 0 ऑल्सो, ये हम यहां कंक्लूड कर चुके हैं. इसका मतलब फाइनली मेरा डेरिवेटिव पॉजिटिव के साथ ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 आ गया, और दिस मींस y इज इंक्रीजिंग फंक्शन ऑफ थीटा इन 0 to π/2, हेंस प्रूफ. प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और कंफ्यूजन रहती है अनलेस यू हैव योर बेसिक फंडामेंटल्स आर क्लियर. इनफैक्ट देर इज वन क्वेश्चन इन एनसीईआरटी मिसलेनियस, वो मैंने नेक्स्ट पेज पे रखा है, बहुत सिमिलर है इसके जैसा. वो आइडेंटिफिकेशन की बात है. चेक आउट दिस क्वेश्चन, ये एनसीईआरटी मिसलेनियस से है. फाइंड द इंटरवल वेयर दिस फंक्शन इज इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग. देखने में तो नहीं लग रहा कि भाई ये पिछले क्वेश्चन जैसा है, और इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का मतलब वी नीड टू फाइंड आउट दिस डेरिवेटिव. अब अगर मैं इस फंक्शन का डेरिवेटिव डायरेक्ट निकालना शुरू कर दूंगा, दैट वुड बी वेरी चैलेंजिंग एंड टफ. सम ऑब्जर्वेशन एनीवन? एनी ऑब्जर्वेशन? हिंट भी दे चुका हूं पिछले क्वेश्चन के जैसा है.
सेकेंड और थर्ड टर्म में से टेक आउट माइनस एक्स कॉमन, इन ब्रैकेट वी लेफ्ट विद 2 प्लस कॉस एक्स, सेपरेट कर दो दोनों, यहां 4 sin x अपॉन 2 प्लस कॉस एक्स आ जाएगा और माइनस में बचेगा सिर्फ एक्स के इक्वल। सो एक्चुअल मेरे पास क्वेश्चन जो था वो ये था। इस सिंपलर फॉर्म में लिखने के बाद अब जरा लॉजिकली सोचिए पिछला क्वेश्चन। एक्सप्रेशन को देखो, यहां के एफ एक्स को और वहां आपके पास थीटा की टर्म में था। एग्जैक्टली या सिमिलर थिंग, तो सेम डेरिवेटिव चलेगा और करते करते एग्जैक्ट यही डेरिवेटिव आने वाला है, जस्ट दैट यहां क्वाड्रेंट डिसाइड करा हुआ था। बट अब क्वेश्चन में क्या कहा है, आपको बताना है किस इंटरवल में ये पॉजिटिव या नेगेटिव है। तो व्हेन आई फॉलो द प्रीवियस सॉल्यूशन, दी डेरिवेटिव विल बी कॉस एक्स इंटू 4 माइनस कॉस एक्स अपॉन 2 प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर, राइट। द थिंग इज ये हमेशा पॉजिटिव है, 4 प्लस कॉस एक्स इज ऑलवेज पॉजिटिव, एंड इसके नीचे जो टर्म लिखा है ये गारंटिड हमेशा पॉजिटिव है, ये गारंटिड हमेशा पॉजिटिव है, ऑलवेज पॉजिटिव। सो एवरीथिंग विल डिपेंड ऑन द साइन ऑफ कॉस एक्स। तो अब आप सोचिए कॉस एक्स पॉजिटिव कहाँ होता है, कहाँ कहाँ कॉस पॉजिटिव होता है, फर्स्ट एंड फोर्थ क्वाड्रेंट। तो फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट में मेरा डेरिवेटिव पॉजिटिव आ जाएगा और डेरिवेटिव पॉजिटिव का मतलब फंक्शन विल बी इंक्रीजिंग। तो एफ कहाँ इंक्रीज कर रहा है, व्हेन द एंगल बिलोंग्स टू फर्स्ट क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट, जहां पर कॉस के ऊपर डिपेंड कर रहा था सब कुछ। और डिक्रीजिंग कहाँ होता है, कॉस नेगेटिव किस क्वाड्रेंट में होता है, सेकेंड एंड थर्ड, सेकंड फोर्थ सेकेंड एंड थर्ड डिक्रीजिंग, कॉस नेगेटिव सेकेंड एंड थर्ड में होता है। तो सेकेंड से लेकर थर्ड तक यहां मेरा फंक्शन डिक्रीजिंग हो जाएगा, एंड दिस इज योर रिक्वायर्ड आंसर। तो सिर्फ डेरिवेटिव के स्टेप मैंने कॉपी करे हैं पिछले क्वेश्चन से, दैट ऑफ कोर्स यू नीड टू सॉल्व कंप्लीटली, फॉलोड बाय द ओनली सिंपल ऑब्जर्वेशन के सब कुछ डिपेंड करेगा कॉस एक्स के साइन के ऊपर। फाइनली अब आपके पास दो क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे। फाइंड द इंटरवल इन विच द फंक्शन साइन एक्स प्लस कॉस एक्स इज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, और दूसरा हो जाएगा साइन एक्स माइनस कॉस एक्स। जनरली ये दो इंपॉर्टेंट हैं, बट अदरवाइज साइन पावर 4x प्लस कॉस पावर 4x हो गया, या साइन 3x प्लस कॉस 3x। सो देर आर लॉट मेनी वेरिएशंस ऑफ कोर्स विच आर पॉसिबल, बट वो अगर आपने इस क्वेश्चन को ध्यान से समझ लिया, आगे वो सारे क्वेश्चन सिमिलर जाने वाले हैं। तो ये लास्ट क्वेश्चन हमारा डेफिनेटली रहने वाला है, क्विकली फाइंड आउट इट्स डेरिवेटिव। डेरिवेटिव इज कॉस एक्स माइनस साइन एक्स, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन होता है, एंड देन फॉर इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग
वी पुट डेरिवेटिव इक्वल्स टू जीरो और कॉस एक्स माइनस साइन एक्स इज जीरो. ये तो सिंपल आ गया, इससे कॉस से डिवाइड कर दो, टेन एक्स आ गया वन. अब याद रखिए हम जा रहे हैं जीरो से टू पाए, गिवन है. तो जीरो से टू पाए में टेन पॉजिटिव कहां कहां होता है? फर्स्ट एंड थर्ड क्वाड्रेंट, टेन पाई बाय फोर. और दूसरा कौन सा क्वाड्रेंट आएगा सोचिए जरा, दूसरे क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में जाने का मतलब पाई प्लस थीटा. सर पाई पाई बाय फोर. यस, तो इससे एक्स की वैल्यू आ गई पाई बाय फोर एंड फाइव पाई बाय फोर. बिलीव मी ऑन दैट 50-60% स्टूडेंट्स यही सॉल्व नहीं कर पाते हैं करेक्टली, बोर्ड की बात कर रहा हूं, स्टैंडर्ड क्वेश्चन होते हुए भी, क्योंकि वो कंसेप्ट यही वाला याद नहीं रहता है जो 11th में रिपीटेडली हमने डिस्कस किया हुआ है. मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप, वंस आई गॉट दीज वैल्यूज, मुझे कहां से कहां तक डिस्कस करना था, जीरो से टू पाई, ये गिवन है ना, जीरो से टू पाई, क्रिटिकल वैल्यू आ गए पाई बाय फोर एंड फाइव पाई बाय फोर. इसके बाद यूजुअल मेथड आपने क्या सीखा हुआ है, राइट साइड से एक्सट्रीमली स्टार्ट प्लेसिंग प्लस माइनस एंड प्लस अल्टरनेटिवली, जहां प्लस आ गया वहां इंक्रीजिंग, जहां नेगेटिव आ गया वहां डिक्रीजिंग. इट इज मेयरली आवर गुड लक कि इस अप्रोच को लगाने से भी आई विल गेट द करेक्ट आंसर. But that is not the general and not the correct conceptual rule. ये method है, ये polynomial functions के लिए है, plus minus plus का placement का. For trigonometry we need to think in some another way. But fortunately board में भी, you will find marking scheme में भी, they accept this. तो इससे matching हो जाता है. I will give you the reference of one question. आप इसी का शायद पिछला क्वेश्चन एग्जांपल 12 इन एनसीईआरटी. फंक्शन इज गिवन एज साइन 3x. आप चेक करके देखना नंबर लाइन वाले मेथड से, द आंसर विल बी डिफरेंट. इफ आई फॉलो द यूजुअल नंबर लाइन अप्रोच आई विल अराइव एट द रॉन्ग आंसर. क्यों? क्योंकि ये एक्चुअल में वैलिड नहीं होता है. बट एक्सेप्ट दिस साइन 3x, I have seen large number of questions, at least 4-5 questions, जो इस तरह के possibility आती हैं, उन सब में ये method fortunately workable आ जाता है कि आप right side से plus minus plus रख दीजिए. तो मुझे करना क्या है, I need to check the sign of derivative in this particular interval. In this particular interval and then in this particular interval. इस interval में मेरे derivative का sign हमेशा positive होगा या negative होगा. So that is the correct appropriate way. I will discuss about that in my next class. But think for a while and check out sin 3x वाला solved example at least. So साइन एक्स प्लस कॉस एक्स, साइन एक्स माइनस कॉस एक्स, साइन पावर 4x प्लस कॉस पावर 4x, एंड दिस इज वन रिलेटेड टू इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक. दिस इज वेरी सिंपल क्वेश्चन. सो दिस इज ऑल व्हाट वी रिक्वायर टू कवर इन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग. सो नेक्स्ट क्लास में स्टार्टिंग के 10 मिनट्स में आई विल बी एबल टू फिनिश दिस. एनी डाउट टू एनीवन? वेवी कर्व मेथड, वही भानु मैंने बता दिया कि ट्रिग्नोमेट्री में नॉट एप्लीकेबल, बट मोस्ट ऑफ द टाइम उससे लकीली करेक्ट आंसर आ रहा है. इफ नो डाउट प्लीज मार्क योर अटेंडेंस एंड देन यू कैन लीव द क्लास.
क्विकली,